दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को, जिससे आने वाले वीडियोस के बारे में आपको पता चलते रहे। हेलो दोस्तों, देखो सीखो विद वीके सिंह में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है कि जो आपके 90,000 जो वैकेंसी थी उसमें 20% जो है वो आरक्षित कर दी गई है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मुंबई में जो आंदोलन हुआ था, जो बच्चे अप्रेंटिस कर रहे थे रेलवे में, वो तो डायरेक्ट सरकार से नौकरी मांग रहे थे कि हमने स्किल लिया है, हमने ये अप्रेंटिस किया है। रेलवे के साथ वो लोग अप्रेंटिस कर रहे थे। साथ ही साथ वो ये भी कह रहे थे कि हमारे अप्रेंटिस करने से या हमने जो रेलवे से स्किल लिया है इसका कोई फायदा ही नहीं होगा। तो इसके लिए इस आंदोलन के बाद पीयूष गोयल जी ने ये निर्णय लिया है कि 20% जो है आपके जो 90,000 वैकेंसी है उसमें 20% जो होगा कोर्स कंप्लीटेड एक्ट अप्रेंटिस के लिए आपका आरक्षित होगा, यानी कि रिजर्व होगा। ठीक है। साथ ही साथ उन्होंने ट्वीट में बताया है कि आपके जो आरक्षण आपको मिलने वाला है 20%, वो सीटें जो रिजर्व होंगी वो तो रिजर्व होंगी। साथ ही साथ उन्होंने जो प्रशिक्षण की जो अवधि है उनकी, उसमें आपको छूट मिलेगा, यानी कि जितने समय का उनकी समय अवधि में उन्होंने प्रशिक्षण लिया है उसमें आपको आयु में छूट मिलेगी। ठीक है। यानी कि साफ साफ बात कर लें तो 20% आप 90,000 में से घटा दीजिए, 9 दूने का 18, यानी कि 18,000 आपके माइनस हो जाएंगे। 20% जो सीट है वो आपके आरक्षित कर दी गई है अप्रेंटिस वालों के लिए। तो ये सब देख के आपको समझ में आ गया होगा कि कंपटीशन का जो लेवल है और भी आपका हाई होने वाला है और भी आपका टफ होने वाला है। तो एग्जाम के लिए आप अच्छे से तैयारी कीजिएगा। इस वीडियो के बाद मैं बताऊंगा कि ग्रुप डी वाले कैसे तैयारी करें, अच्छे से कैसे तैयारी करें और कैसे अपनी जो सीट है उसको सुनिश्चित करें। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन सब्सक्राइब और बगल में एक बेल आइकन है, दोनों को आप प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाले वीडियोस अपडेट आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।